एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने वाली हूँ हर्बल टी विदाउट टी लीफ। ज़रूर एक बार ट्राई करें, ये सर्दी खांसी के लिए बेस्ट होम रेमेडी है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मसाला रेडी करते हैं। 1 चम्मच काली मिर्च ले। अगर आप बच्चों के लिए काढ़ा बना रहे हो तो आप इसे स्किप कर दें क्योंकि ये स्पाइसी होता है। अब मैंने यहाँ पे 2 इंच अदरक लिया है, इसे छोटे छोटे पीस में कट कर ले ताकि उससे कूटने में हमें ईजी हो। 4-5 लौंग, 2 इलायची। अब इसे अच्छे से क्रश कर लिया। मसाला हमारा रेडी हो चुका है। मैं 2 लोगों के लिए काढ़ा बना रही हूँ। मैंने 3 गिलास पानी लिया है और इसे रिड्यूस करके हम 1.5 गिलास कर लेंगे। इसी तरह आप सेम मसाला से 4 लोगों के लिए भी बना सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको 6 गिलास पानी डालना होगा। अब पानी को गर्म करें। पानी बॉईल होने को आ गया है। अब इसमें सबसे पहले एक तेज पत्ता डालें। इसमें हम जो मसाला रेडी किए थे उसे डालेंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम में उबालना है। इसे अच्छे से मिला लें। अब इसका क्वांटिटी हमें हाफ करना है। आप देख सकते हो ये उबलते ही अपना कलर चेंज करने लग गया है। अब इसमें हम फ्रेश पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे। अगर आपके पास पुदीने का पत्ता ना हो तो आप तुलसी के पत्ता ऐड करें। मेरे पास तुलसी का पत्ता अवेलेबल नहीं था तो मैंने नहीं डाला। अगर आपके पास दोनों अवेलेबल हो तो आप तुलसी का पत्ता और पुदीने का पत्ता साथ में डाल सकते हैं। क्वांटिटी हमारा आधा हो चुका है। अब इसमें मैं 4 चम्मच चीनी डाल रही हूँ। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते हो तो आप लास्ट में पीने के वक्त 2 चम्मच हनी ऐड करें। अच्छे से मिला लें और इसे मीडियम फ्लेम में 2 से 3 मिनट तक अच्छे से उबलने दें ताकि चीनी हमारा अच्छे से घुल जाए। हर्बल टी या काढ़ा आप जो बोले, ये हमारा रेडी है। अब आप इसका फ्लेम बंद कर दें। इसे छान ले। अगर आपने चीनी यूज़ नहीं किया है तो हनी ऐड करें, 2 चम्मच ईच गिलास। काली मिर्च स्पाइसी होता है तो उसे बैलेंस करने के लिए हनी या चीनी ऐड करें। मसाले को फेंके नहीं, इसे और एक बार आप हर्बल टी बना सकते हो। इसे फ्रिज में रख दें। ज़रूर ट्राई करें, ये सर्दी खांसी के लिए बेस्ट होम रेमेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल और मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।